समझिए, सिर्फ अच्छापन देखकर शादी नहीं की जाती। कहा जाता है ना कि अच्छी चीजों से तो हर कोई प्यार करता है, वो प्यार थोड़ी है। अगर मेरे अंदर अच्छाई है और कोई इंसान को पसंद करा तो वो पूरी दुनिया ही पसंद कर रही है, उसमें क्या खास बात है ऐसी कि वो इंसान पसंद करे। मुझ में जो बुराई है उस चीज को भी कोई ठीक करे या उसको अपनाए, तब मतलब आप उसके साथ रह सकते हैं। क्योंकि शादी कुछ दिन मिलना नहीं होता, शादी अब जीवन